एक दफ़ा का ज़िक्र है कि जंगल में परिंदे अपनी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे। वो सब अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे। अचानक एक दिन बाज़ मियाँ वहाँ पर आता है। अरे दोस्तों, तुम सब ने अपने पक्के घर क्यों नहीं बनाए? सख्त सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है। अगर तुम लोग पक्के घर नहीं बनाओगे तो तुम लोग तबाह हो जाओगे। बराए मेहरबानी अपने पक्के घर बना लो। नीलो चिड़िया जब बाज़ मियाँ की बात सुनती है तो वो उसे बहुत संजीदा लेती है और उस बारे में सोच विचार करने लगती है। बाज़ मियाँ की बात पर अमल करते हुए नीलो चिड़िया जल्द ही अपना एक खूबसूरत सा पक्का मकान तैयार कर लेती है। मैंने अपना मकान तो पक्का कर लिया है। अब मुझे सर्दियों के लिए कुछ अनाज इकट्ठा करना होगा ताकि मैं सर्दियों का मौसम आराम से और खुशगवार तरीके से गुजार सकूं। नीलो चिड़िया जंगल की तरफ अपना दाना लेने के लिए रवाना होती है। नीलो चिड़िया को अचानक कालू कौवा दिखाई देता है और वो उसके पास आ जाती है। अरे कालू, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्या तुमने अपना मकान पक्का नहीं किया? सख्त सर्दी का मौसम आने वाला है। तुम्हें कोई तैयारी कर लेनी चाहिए अपने मकान की ताकि तुम आराम से रह सको। ओ नीलो चिड़िया, तुम अपने काम से काम रखो। ज्यादा मुझे सबक सिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं अपना अच्छा बुरा खुद जानता हूँ। मुझे मत बताओ कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना। अरे जाओ कालू कबे, मैं तो तुम्हारा भला सोच रही थी, लेकिन तुम इस काबिल ही नहीं हो कि तुम्हारे साथ कोई भलाई की जाए। अब भुगतो तुम ये खुद ही। जब मौसम आएगा तो तुम खुद देख लेना कि क्या अंजाम होगा तुम्हारा। उसके बाद सख्त सर्दियों का मौसम शुरू हो जाता है। हर तरफ बर्फ़बारी शुरू हो जाती है। कौवे ने चिड़िया की बात ना मानकर अपने घर की कोई तैयारी नहीं की थी, जिसकी वजह से उसका अंजाम ये हुआ कि वो बर्फ़ की वजह से अपनी मौत आप मर गया। जब चिड़िया को ये बात पता लगी तो वो बहुत परेशान हुई। अरे बेवकूफ़ कालू कौवे, काश तुमने सही वक्त पे मेरी बात मान ली होती तो आज तुम जिंदा होते। हमेशा दूसरों की बात सुननी चाहिए। मैंने तो तुम्हारा भला ही सोचा था कौवे, पर तुम्हें भलाई रास ना आई और तुमने अपनी मौत को दावत दे दी। तो बच्चों, इस कहानी से हमने सीखा कि हमेशा दूसरों की बात सुनो। ज़रूरी नहीं कि हर कोई आपकी बुराई ही चाहता हो, कुछ लोग आपकी भलाई भी चाहते हैं।